चैनल पे अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लेना, क्योंकि यूनिक वीडियोस की लिस्ट पड़ी है। और हाँ, इस वीडियो को लाइक जरूर करना, शेयर करना, और आपके अगर कुछ सवाल हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर पूछ लेना। तो दोस्तों, आज एक गेम के बारे में हम आपको बताने वाले हैं, जो कि एक ऑडियो गेम जोन है। उसके अंदर कई सारे गेम्स हैं, कुछ 5-6 गेम्स है जो आप खेल सकते हो। कसिनो के बारे में आप लोगों ने सुना ही होगा। उसमें जो गेम्स होते हैं ना, वो सारे के सारे गेम्स इस एप्लीकेशन में हैं, और आप उन गेम्स को सुन के मतलब साउंड इफेक्ट के मज़े ले सकते हो, गेम खेल सकते हो। वैसे हम तो गेम्स खेलते नहीं हैं, हमें इतना ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं है, लेकिन हर तरह के व्यूअर्स का ध्यान रखना पड़ता है। काफ़ी सारे लोग हमें कमेंट में बोलते हैं कि आप गेम के बारे में वीडियो बताओ, कोई ऑडियो गेम बताओ। तो इसीलिए जो है हम एक एप्लीकेशन ढूंढ कर लेकर आए हैं। कभी कभी गेम्स पर वीडियो बना देते हैं। तो ये जो ऑडियो गेम है, आप जो है इसको खेल सकते हो, और इसमें कई सारे साउंड इफ़ेक्ट्स भी है। मतलब इसमें जो है बार शॉप भी है, मतलब कई सारी चीज़ें हैं इसमें। साउंड इफ़ेक्ट बहुत फ़नी है गेम एक तरह से। आप इसको सुनिएगा वीडियो को एंड तक। और अगर चैनल पर नए हो, सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, नोटिफिकेशन कॉल पे सेट कीजिएगा। टेलीग्राम व्हाट्सएप ग्रुप अवार्ड पेज में है, आप लोग जाके जुड़ सकते हो। और यहाँ पर techassistant4blind.com पर विजिट ज़रूर करें और मज़े लीजिए इस गेम के और इस वीडियो के भी। मैं हूँ आपका दोस्त जीतूराज। चलिए शुरू करते हैं आज के इस नए एपिसोड को। और हाँ, लाइक और शेयर ठोक देना। दोस्तों, एप्लीकेशन का नाम है पॉन्ट्स गेम जोन, PONTES गेम जोन। आपको प्ले स्टोर से डाउनलोड करना है। हम लोग प्ले स्टोर को ओपन कर लेंगे। प्ले स्टोर पॉन्ट्स गेम जोन। ठीक है, तो आप इसको प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हो इजीली। आपको ये एप्लीकेशन मिल जाएगा। वैसे हमारे टेलीग्राम चैनल पे भी इसकी लिंक हम रख देंगे, और टेलीग्राम चैनल की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। और जो लोग कहते हैं टेलीग्राम यूज़ नहीं करते, तो उन लोगों को रिकमेंड करूँगा टेलीग्राम यूज़ करें, बहुत अच्छा एप्लीकेशन है। तो यहाँ पर एप्लीकेशन को हमने इंस्टॉल किया है। सीधा हमें यहाँ पे प्ले बटन मिल रहा है। प्ले बटन पर क्लिक करेंगे हम लोग। पॉन्ट्स गेम जोन, वेलकम टू पॉन्ट्स गेम जोन। ये एक तरह का जो है कसिनो गेम है। कसिनो के बारे में आप लोगों ने सुना ही होगा। कसिनो में जो है कुछ गेम्स वगैरह होते हैं। ज़्यादा डिटेल में जानने के लिए कसिनो क्या होता है सर्च कर लेना, यूट्यूब पे आपको मिल जाएंगे। तो वहाँ पे सारे जो गेम्स होते हैं ना, वो गेम्स यहाँ पर आपको देखने के लिए मिलेंगे। तो हम 1 बाय 1 पहले गेम्स देखेंगे, और उसके बाद जो है मतलब इसको खेलना कैसे है। वैसे हम तो ज़्यादा गेम खेलते नहीं है, तो इसलिए हमें नहीं आते, लेकिन हाँ एप्लीकेशन का इंटरफेस ज़रूर आपको समझा पाएंगे। हाँ, बाकी हाँ, इसमें जो गेम एक हमें पसंद आया है वो भी हम आपको दिखाएंगे। तो आगे हम पहले गेम्स देख लेंगे कौन कौन से है। Tap to add your nickname. आप अपना निकनेम यहाँ पर ऐड कर सकते हो। You have $1,000 in your wallet. $1000 ये आपको गेम में जब आप फर्स्ट टाइम आते हो तो आपको मिलता है। बाद में फिर आप अर्न कर सकते हो इसमें, मतलब गेम्स में जो पॉइंट्स है वो जीत सकते हो। हाँ, पहले बता दूं, यहाँ से आप उसको कुछ निकाल नहीं सकते। गेम्स फन के लिए इसको खेलो, ठीक है। अब आगे देखते हैं। Choose a game. Blackjack. ब्लैक जैक ये पहला गेम है। Poker. दूसरा Scopa. Cards War. Slot Machine. Who is greater? 4 in the line. This is your first ठीक है। visit ये at our casino. इतने सारे गेम्स है। हमने यहाँ पर फर्स्ट टाइम ही विजिट किया है, आप ही के सामने एप्लीकेशन को ओपन किया है। हालांकि दूसरे फ़ोन में एक बार ट्राई किया था हमने। तो यहाँ पर ये सारे के सारे गेम्स है। 4 in the line. 4 इन लाइन, Who is greater? हु इज़ ए ग्रेटर, Slot Machine. स्लॉट मशीन, ये गेम हमें अच्छा लगता है। इसी को हम खेल कर दिखाएंगे। बाकी सब आप गेम जो है आप खुद ही ट्राई कीजिएगा। Cards War. कार्ड्स वॉर, Scopa. स्कूपा, Poker. पोकर, Blackjack. ब्लैक जैक। तो ये सारे के सारे गेम्स है। आप इसमें जो है आपको क्या होता है कि जब भी आप जाते हो तो एक आप होते हो और एक डीलर होता है, जो सामने वाला जो यूज़र होता है वो होता है। तो उसके साथ आपको गेम खेलने होते हैं। जैसे अभी हम एक काम ब्लैक जैक आपको दिखाते हैं, इसको ओपन करेंगे हम लोग। Ponds Blackjack. Ponds More Options. Change bet. Button. अब यहाँ पर आपको बेट लगानी होती My है। bet. My wallet. New ad. My wallet. $1,000. $1000 आपके वॉलेट में दिखा रहा है आपको। New ad. Button. न्यू हैंड का बटन मिल रहा है, इस पर आपको क्लिक करना होगा आगे। 0. अभी फिलहाल यूज 0 है। Dealer. Blackjack status. Dealer. 0. दोनों के भी जो है 0-0 पॉइंट है। Black hit. Button. अब यहाँ पे आपको Disable. हिट बटन पे मतलब हिट करना, लेकिन अभी फिलहाल ये डिसेबल है क्योंकि न्यू हैंड पे हमें क्लिक करना है Black पहले। New ad. न्यू हैंड पे Button. क्लिक करेंगे। U. Dealer. 10. U. 17. Dealer. Dealer's King of Spades. Image. ठीक है, अब यहाँ पर देखिए आगे। Dealer's reverse of card. Visitor's 8 of hearts. Image. Visitor's 9 of diamonds. Image.
तो ये सारी चीज़ें जो आपको यहाँ पर दिखाई देगी, आप इस गेम के बारे में समझोगे तो आपको बहुत सारी चीज़ें समझ में आएगी। अब यहाँ पर हमें Dealers visible. Hit button. हिट बटन मिल रहा है, हिट बटन पे हम क्लिक कर सकते हैं। Stand button. स्टैंड बटन भी आपको मिल रहा है यहाँ पर। Double button. डबल बटन भी आप कर सकते हो, Surrender button. सरेंडर कर सकते हो। ठीक है, तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, Stand. Hit हिट button. करके देखते हैं। अभी साउंड मैंने बंद करके रखा हुआ है, थोड़ी देर में आपको सुनाऊंगा साउंड भी। फिलहाल हम आपको बस गेम ही दिखा रहे हैं। 4 of visitors. 4 of clubs. Visitor. अब आगे ऊपर यहाँ पर पॉइंट Dealers दिखा king देगा। of spades. Image. Dealer 10. U 21. ठीक है, ये हमारे 4 पॉइंट्स जो है यहाँ पर इंक्रीज हो गए। तो इस तरह से आपको गेम्स खेलना है। बैक करेंगे यहाँ Game से। zone. Blackjack. ठीक है, अब हम इसकी थोड़ी सी सेटिंग देख लेते हैं। You have one. Tap to add. Welcome to Box. More options. मोर ऑप्शन में चलेंगे। Pop-up window. Change nickname. Go to. यहाँ पर गो टू में जाके आप मतलब इसके और भी एक्स्ट्रा फीचर्स है वो दिखाएंगे हम आपको। गो टू में जब आप चलोगे तो इसमें देखिए ये Box game zone. Go to. Go to bar area. देखिए यहाँ पर इसका बार एरिया भी है, साउंड इफेक्ट्स वगैरह आते हैं फन के लिए। यहाँ पर Go to bathroom. बाथरूम भी है इसके अंदर। अगर आपको गेम खेलते हुए जो है कुछ टाइम चाहिए, मतलब चीज़ें यहाँ पर बस ऐसी फन के लिए है ये। Go to pawn shop. ये कुछ शॉप वगैरह है सारी। तो बैक करेंगे हम यहाँ से Box game zone. More options. और सेटिंग में चलेंगे। Go to. Settings. ओपन करेंगे इसको। Pop-up window. Settings. Audio. बस इसमें ये एक ही सेटिंग आपके काम की है, ऑडियो सेटिंग है इसमें। Audio. Audio. Ticked. Play sounds. प्ले Tick साउंड box. टिक है, आपको टिक ही रखना है। Ticked. Announce dice vocally. Tick box. अनाउंस डाइस वोकली, ये सारी चीज़ें टिक ही रहेगी। Background. Not selected 15%. Background volume percentage. बैकग्राउंड वॉल्यूम परसेंटेज है, आप अपने अकॉर्डिंग वॉल्यूम सेट कर सकते हैं यहाँ पे। Music. Ticked. Play music and games. Tick box. Not ये ticked. म्यूजिक हमें नहीं चाहिए, इसको नॉट टिक कर दिया हमने। बैक करेंगे हम इसको यहाँ से। Game zone. More options. Welcome. Tap to add your nickname. ऐड निकनेम कर सकते हो। अब हम अपना Blackjack. Poker. Scope. Cards War. Slot machine. स्लॉट मशीन, ये जो गेम हमें पसंद है इसको हम ओपन करेंगे। Punch slot machine. Punch slot machine. Navigate up. यही गेम हमें एक पसंद है। यहाँ पर क्या होता है ना कि आपको कॉइन सिलेक्ट करने होते हैं। My wallet. $1,000. अभी $1,000 है हमारे वॉलेट में। 1 coin. 1 कॉइन के साथ खेलना है, 2 coins. 2 कॉइन के साथ खेलना है, फिर 3 coins. 3 कॉइन के साथ खेलना है। आप कोई भी एक कॉइन सिलेक्ट कर सकते हो। अगर 3 पे सिलेक्ट करते हो तो कि 3 कॉइन की आपकी बैट लगेगी। तो 3 कॉइन पे हम लोग क्लिक करेंगे। सबसे पहले मीडिया वॉल्यूम को बढ़ा देते हैं। Media volume control shown. अब मैंने Swipe मीडिया up to वॉल्यूम फुल कर dismiss. दिया। अब देखिए Pull the handle button. पुल द हैंडल का बटन, इसमें क्लिक करेंगे। Volume controls hidden. 720. Sorry, you lost $3. तो ये इस तरह से ये बता रहा है Sorry, you lost $3. $3 जो है हम लॉस हो गए। अब फिर से हम Face set 3 coins. फिर से Button. 3 कॉइन पे क्लिक करेंगे। The cylinders are ready to be shook. ठीक है, अब यहाँ पर Pull- पुल द हैंडल करेंगे फिर से। 773. Sorry, you lost $3. तो इस तरह से जो है आप ये गेम खेल सकते हो। मतलब यहाँ पर बस आपको कॉइन सिलेक्ट करने होते हैं और ये पुल द हैंडल वाला बटन है, इस पर क्लिक करना होता है। तो आप गेम्स खेल सकते हो। वैसे इसके बारे में ज़्यादा हमें डिटेल में पता नहीं है, लेकिन ये अच्छे गेम है, मतलब फन के लिए आप ये कर सकते हो। बाकी हम आपको कुछ साउंड सुनाते हैं। More up. My bed. More यहाँ पे मोर ऑप्शन में चलेंगे और यहाँ पे देखिए pop-up window. Go to bar area. गो टू बार एरिया। अगर आपको मन कर रहा है कॉफ़ी वॉफ़ी पीने के लिए, है ना, तो यहाँ पर जा सकते हो आप। दिखाते हैं आपको बार एरिया में चल के। इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो बैकग्राउंड साउंड आएंगे, जैसे आपको लगेगा बार में जाके बैठे हुए हो। देखिए Bar area. More options. Button. ये देखिए सारे साउंड वगैरह चालू हो गए यहाँ पर। अब यहाँ पर देखिए Welcome vid. You spent $0 today. अभी फिलहाल में स्पेंड डॉलर, मतलब कुछ भी यहाँ से खरीदा नहीं है। Virtual. Choose what you. Coffee for $3. $3 में हमें कॉफ़ी मिलेगी यहाँ पर। Tea for $3. Button. $3 में चाय भी मिल जाएगी। Juice for $4. $4 में जूस भी मिल जाएगा। Beer for $4. Button. $4 में बियर मिलेगी, बड़ी महंगी है। Whiskey for $5. विस्की, मतलब यार बड़ा महंगा महंगा है यहाँ पे सब Cigar कुछ। for $6. Button. अच्छा, $6 में सिगार भी मिल जाएगी यहाँ You पर। play 2 games. मतलब जो भी 6 आपको best order. चाहिए। अब हम आपको इसके साउंड इफेक्ट सुनाते हैं। चलिए इसके हम Whiskey. Beer for $4. Juice for $4. जूस हम Button. सिलेक्ट करते हैं, है ना। बच्चे यार जूस ही पियेंगे, तो इस पर क्लिक Warning. करेंगे। Hey visitor. You must play 3 more times. Okay. Button. Bar area. Juice for $4. Warning. अच्छा, ये Hey अभी तक visitor. हमने गेम नहीं खेला है। जब तक हम गेम नहीं खेलेंगे तब तक ये हमें Okay. जो है यहाँ पर ये जूस भी नहीं पीने देगा। वैसे इसमें होता ये है कि साउंड आता है, मतलब ये ग्लास में जो है जूस बर्फ़ वगैरह डालता है, उस तरह से साउंड आता है। अगर आप बियर पे क्लिक करोगे तो बॉटल्स क्या हो जाती है, मतलब फुल जो है वो ओपन कर सकते हो इसमें, और कुछ नहीं है, है ना। तो
एंजॉय करो, गेम डाउनलोड करके गेम खेलो। वैसे हम तो इसको अभी अनइंस्टॉल करने वाले हैं। बस बहुत सारे लोगों की रिक्वेस्ट आती है कि गेम्स पे वीडियो नहीं बनाते, इसके लिए ऐसी एप्लीकेशंस ढूंढनी पड़ती है आप लोगों के लिए। तो हर तरह के व्यूवर्स का ख्याल रखना पड़ता है, इसीलिए आप लोग एंजॉय करो। और वीडियो पसंद आए तो सभी के साथ शेयर करो, चैनल पे नए हो सब्सक्राइब करो। मैं मिलता हूँ किसी और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।